और उत्तराखंड में सेना राहत और बचाव कार्य में पूरी मुस्तैदी से जुटी है। जाबाज सिपाही आपदा से प्रभावित लोगों को हेलीकॉप्टर से सुरक्षित जगह पर पहुंचा रहे हैं। बद्रीनाथ से शिल्पा पुंडिर की एक्सक्लूसिव रिपोर्ट देखिए। इस समय हम इंडियन आर्मी के एक चॉपर में हैं और हम जोशीमठ से बद्रीनाथ तक का सफर कर रहे हैं। आप देख सकते हैं कि किस तरह से यहाँ पर लगातार कोशिश हो रही है, रेस्क्यू ऑपरेशन चल रहा है। यहाँ पर सामान जा रहा है क्योंकि जो लोग बद्रीनाथ में फंसे हैं उन्हें जरूरत है खाने की, गर्म कपड़े की, क्योंकि सर्दी बहुत है। इस समय हमने चॉपर से बद्रीनाथ में लैंड किया है और आप देख सकते हैं जिस तरह से ये पूरा हेलीकॉप्टर उतरा है, लगातार लोगों की कतारें लगी हैं ताकि वो सेफ जगह पहुंच सके। आप देख सकते हैं यहाँ पर कितनी बड़ी संख्या में लोग हैं, आगे जाने की कोशिश है और लगातार आर्मी अपने साथ राहत सामग्री भी लाई है। और मैं एक बार भीड़ दिखाना चाहूंगी, हजारों में लोग हैं, महिलाएं हैं, बच्चे हैं, बूढ़े हैं, लगातार अपने से मिलने की कोशिश करें। हम दिल्ली से हैं जी, यहाँ कोई मदद नहीं पहुँच रही दिल्ली से अभी तक। महाराष्ट्र से हूँ। हमारे तरफ से 118 आदमी हम खड़े हैं पारसीवाला लोक में। हमारे एक लेडीज भी एक्सपायर हो गया, उसका हस्बैंड को जाने को भी चांस नहीं है। आपसे आए हम जी, फंसे हुए हैं, हम जल्दी से निकाला जाए हम यहाँ। 4 दिन हो गए और मैं सुबह आके शाम तक बैठती हूँ। मेरे हस्बैंड हैंडीकैप्ड है, सारा काम मुझे खुद करना पड़ता है, नहलाना धुलाना खाना पिलाना। और मैं इनकी रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि मुझे किसी तरह निकाल दो, कोई सुनवाई नहीं। मैं इधर दिखाना चाहूंगी, हजारों में लोग बाग यहाँ पर मौजूद हैं, अपनों से मिलने के लिए उत्सुक हैं। 10-12 पता नहीं कितने दिनों से ये लोग फंसे हैं। पूरी यात्रा के लिए ये लोग आए थे, पूरी लाइन आप देख सकते हैं। कितने ज्यादा चिंतित होंगे इनके परिजन, अंदाजा लगाया जा सकता है। रोड जितनी भी है टूटी है, सिर्फ हवाई एक मार्ग है जिसके द्वारा इन्हें सेफ रास्ते पे लाया जा सकता है। लगातार हम कह रहे हैं कि आर्मी को हम सलाम करते हैं, जिसकी पूरी मुहिम है, ये रेस्क्यू मिशन है, जिससे ज्यादा से ज्यादा लोगों को बचाया जा सके, रेस्क्यू किया जा सके और सेफ जगह पहुंचाया जा सके। बद्रीनाथ से कैमरामैन विनायक के साथ शिल्पा पुंडीर, ज़ी मीडिया। और देहरादून पहुंचे गुजरात के मुख्यमंत्री नरेंद्र मोदी ने उत्तराखंड के मुख्यमंत्री विजय बहुगुणा से मुलाकात की है। इस दौरान मोदी ने केदारनाथ मंदिर के जीर्णोद्धार का पूरा जिम्मा गुजरात सरकार को देने का प्रस्ताव रखा। इसके बारे में मोदी ने ट्वीट करके जानकारी दी।